डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में गैर कानूनी तामीरात के खिलाफ सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी का ऑपरेशन क्लीन अप। गुज़िश्ता 2 हफ्ते से जारी इस ऑपरेशन के काफी हद तक मतलूबा मकासद हासिल कर लिए गए। मोहतात तखमीने के मुताबिक इलाके में बड़ी हद तक गैर कानूनी तामीरात को डिमोलिश कर दिया गया। लेकिन क्या यह ऑपरेशन सिर्फ सेंट्रल तक ही महदूद रहेगा? क्या इसका दायरा कार पूरे शहर तक नहीं फैलना चाहिए? यह ऐसा सवाल है जो ऑपरेशन के बाद ज़बान ज़द-ए-आम है। तशक्कुर डिजिटल की वीडियो में खुशामदीद।